ठहर जाओ गरुड़। आप मेरी इस यात्रा का कारण जानते हैं अग्निदेव? और तुम भी जानते हो कि तुम्हें अमृत पानी की अनुमति नहीं है, इसलिए वापस लौट जाओ। क्षमा कीजिए, परंतु मैं विवश हूँ और कोई उपाय नहीं है मेरे पास। अब या तो अपने लक्ष्य में सफल हो पाऊंगा या इस प्रयास